हेलो एंड वेलकम गाइस, शिवांगी चौरसिया ब्लॉग्स यूट्यूब चैनल में आपका बहुत स्वागत है। आप सभी के लिए बहुत सारी खुशखबरी ये है कि अभी अभी आरआरबी एनटीपीसी लेवल 5 और लेवल 2 की जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट है वो आउट हो चुका है। गाइस यहाँ पे आप सभी कंफ्यूज मत होइएगा, ये सिर्फ आरआरबी गुवाहाटी और सिलीगुड़ी जोन वाले कैंडिडेट्स के लिए है। तो यदि आप उस जोन से बिलोंग करते हैं तो अपना रिजल्ट स्टेटस पहले चेक कर लीजिए और कमेंट सेक्शन पर मुझे ये जरूर बताइएगा कि आप में से कितने लोग क्वालिफाई हुए हैं। अब देखिए दोस्तों, यदि 2 जोन्स का टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आ गया है तो इसका मतलब ये है कि बाकी के जोन्स का रिजल्ट भी बहुत जल्दी आ सकता है। इसी तरीके से मेरे चैनल में बने रहिए लेटेस्ट अपडेट के लिए। यदि आप आरआरबी के कैंडिडेट हैं तो देखिए, मेरा जो जोन था, मेरा जो बोर्ड था वो है भोपाल और अभी तक उसका रिजल्ट नहीं आया हुआ है। जैसे ही रिजल्ट आएगा मैं डेफिनेटली आपके साथ शेयर करूंगी उसे, और नेक्स्ट वीडियो में मैं ये बता दूंगी कि मैं क्वालिफाई हुई हूँ या नहीं। यदि रिजल्ट आ जाता है तो फिलहाल आप अपना चेक करिए यदि आप उस जोन से हैं तो, और मुझे कमेंट सेक्शन पे अपना रिजल्ट जरूर बताइए। थैंक यू सो मच।